हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है स्पाइसी एस्टर किचन में। आज हम बनाएंगे मसाला गुड़। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, कमेंट करके बताना ना भूलें। बेल आइकन को जरूर दबा लें जिससे मेरी आने वाली नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगी। मसाला गुड़ बनाने के लिए पहले हमें अच्छी तरह से पैन को गर्म कर लेना है। पैन गर्म होने के बाद हम इसमें डाल देंगे 15 से 20 मूँगफली को इस तरह से लंबे लंबे हम काट कर पैन में डालेंगे और इसे हम 1 मिनट के लिए भून लेंगे। उसके बाद 1 मिनट भूनने के बाद हम इसमें डालेंगे गड़ी को इस तरह से मैंने लंबे काट लिए हुए हैं। गड़ी मेरा 100 ग्राम था। इसे भी हम 1 मिनट के लिए भून लेंगे। दोनों एक साथ हम 2 मिनट के भून लें। 2 मिनट भूनने के बाद हम इसे निकाल लेते हैं एक प्लेट में। ये देखिए मैंने ड्राई फ्रूट को इस तरह से भूनकर निकाल लिया हुआ है। साथ में मैंने लिया है 200 ग्राम मूँगफली को पहले से भूनकर उसका छिलका निकाल लिया हुआ है। और डालेंगे हम 1 चम्मच घी उसी पैन में। घी को अच्छी तरह से चारों तरफ हम फैला लेंगे और घी गरम कर लेंगे। घी गरम करने के बाद हम डालेंगे गुड़ मैंने लिया हुआ 250 ग्राम। बिना पानी डाले गुड़ को हम मीडियम फ्लेम पे इसे मेल्ट करेंगे जब तक ये अच्छी तरह से मेल्ट ना हो जाए, तब तक हम इसे मेल्ट करते रहना है। गुड़ हमारा अच्छी तरह से मेल्ट हो गया है। मेल्ट होने के बाद हम इसमें डालेंगे 2 चम्मच सौंठ पाउडर। इसमें डालेंगे जीरा, काली मिर्च को कूटकर डाल देंगे या आप काली मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। 1 चम्मच जीरा डाला हुआ है और आधे चम्मच काली मिर्च। इन सभी चीज़ डालने के बाद हम इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। इसमें मैंने 1 चम्मच अजवाइन पाउडर डाला हुआ है। आप भी इसमें 1 चम्मच अजवाइन का पाउडर ज़रूर डाल दें। इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। गुड़ को हमें ज़्यादा देर तक पकाना नहीं है, जिससे हमें एक तार की चाशनी, जैसे चाशनी तार की बनाते हैं तो इसे खींचता है, उस टाइप का नहीं बनाना है। हमें गुड़ के थोड़ी देर पकाने के बाद ही तुरंत ही सभी मसाला डालने के बाद हम ड्राई फ्रूट डाल देंगे। ड्राई फ्रूट डालने के बाद हम डाल देंगे इसमें मूँगफली जो हमने भुनी हुई थी। मूँगफली डालकर हम अच्छी तरह से गुड़ में मिला लेंगे और इसमें चाशनी वगैरह चेक करने की इसमें ज़रूरत नहीं है आपको। सिर्फ गुड़ मेल्ट करें और सभी मसाले और ड्राई फ्रूट डाल दें और अच्छी तरह से मिक्स कर लें। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हम गैस को ऑफ़ कर देंगे। ऑफ़ करते हुए भी इसे हम मिलाते रहेंगे। एक लेंगे हम थाली में अच्छी तरह से हम घी लगा लेंगे। घी लगाने से क्या होगा, जो गुड़ हम डालेंगे वो बाद में अच्छी तरह से निकल जाएगी। पैन से सारा गुड़ हमने निकाल लिया हुआ है प्लेट में और उसमें हम अच्छी तरह से फैलाकर एक शेप दे देंगे। शेप देने के बाद हम उसे आधे घंटे के लिए ठंडे होने देंगे। ये फ्रिज में ना रखें, बाहर ही अच्छी तरह से ठंडी होती है। आधे घंटे बाद ये ठंडी हो जाने के बाद हम इसे कट कर लेते हैं। ये बहुत जल्दी बनकर तैयार होती है और तुरंत ही कटने लगती है और बहुत आराम से ही कट जाता है। आप इससे ड्राई फ्रूट ना डालना चाहें तो सारे ड्राई फ्रूट को पीसकर गुड़ में भी डाल सकते हैं। इस तरह से कट करने के बाद हम बीच से भी कट कर देंगे। अब जिसमें शेप में कट करना चाहते हैं उस शेप में आप कट कर सकते हैं। कट करने के बाद मैं निकाल के दिखा देती हूँ कि कितने आराम से निकल कर तैयार हो जाती है। ये देखिए बनकर तैयार हो गई हमारी मसाला गुड़। आप अगर इस तरह से बनाएंगे तो आपका भी मसाला गुड़ बिल्कुल बनकर तैयार होगा इसी तरह से। लीजिए बनकर तैयार हो गई हमारी मसाला गुड़ और ये झटपट बनकर तैयार भी हो जाती है और सेहत के लिए हेल्दी भी है। और गुड़ हमें ठंडियों में खानी भी चाहिए, क्योंकि गर्मी में हम गुड़ ज़्यादा नहीं खाते, तो ठंडी में गुड़ हमें खानी जरूर चाहिए।
इस तरह से मसाला गुड़ आप बनाएंगे तो बच्चों को सर्दी जुकाम में भी खिला सकते हैं, या बड़ों कोई भी इस तरह से बनाकर खा सकता है और बहुत ही ये हेल्दी होता है। मैंने साइड का कट किया था, उसे तोड़ के दिखाती हूँ कितने आराम से ये टूट जा रहा है। इसे कोई भी खा सकता है।